वेलकम टू डी के मिनी ब्लॉग। आज करेंगे बच्चा गैंग की अनबॉक्सिंग, तो फिर बने रहिए वीडियो में। बॉक्स हो रहा है ओपन। देखिए बॉक्स हो चुका है ओपन। अब देखते हैं, हाँ इसमें देखिए कितने छोटे छोटे बॉक्स बनेंगे, वो भी कितने सारे। अब एक एक करके इन बॉक्स को ओपन किया जाएगा। ये बॉक्स हो रहे हैं ओपन, देखते क्या निकलता है इसमें से। देखिए हाँ, इसमें से कोई टॉय निकला है छोटा सा, जो आपको एंड में बता दिया जाएगा। सारे कुरकुरे ओपन हो चुके हैं, ये सब हो चुके हैं ओपन। अब ये सारे इतने सारे कुरकुरे जो सही बच्चों में बाहर डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाएंगे, सब बच्चों को बाहर। अब ये बॉक्स हो चुके हैं ओपन। देखिए ये सारे टॉयज़ बता दिए जाएंगे आपको एंड में। ये सब वो टॉयज़ हैं, ये कितने सारे टॉयज़ हैं छोटे छोटे बच्चे खेलने के लिए। इसमें एक छोटा नाइफ भी है, देखते हैं। देखिए वो नाइफ ये रहा। नेक्स्ट वीडियो में एक और अनबॉक्सिंग के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें।